સિદ્ધપુરમાં આર એ એફની સોમી વાહિની ત્વરિત કાર્યબળ દ્વારા શહેરમાં ફૂટ પેટ્રોલિંગ કરવામાં આવ્યું હતું આ પહેલાં બે હજાર અઢારમાં પણ ફૂટ પેટ્રોલિંગ કરાયું હતું સંવેદનશીલ વિસ્તારોનો અભ્યાસ પણ કરવામાં આવ્યો હતો કેન્દ્રીય પોલીસ ફોર્સ અંતર્ગત સોમી વાહિની ત્વરિત કાર્યબળના જવાનો દ્વારા ગુરુવારે સિદ્ધપુર પોલીસ સ્ટેશનમાં સહાયક કમાન્ડન્ટ રવિકુમારના નેતૃત્વ હેઠળ શહેરના આગેવાનો કાર્યકરો તથા શાંતિ સમિતિની બેઠક યોજી શહેરમાં સંવેદનશીલ વિસ્તારોના પરિચય હેતુથી કવાયત યોજવામાં આવી હતી સહાયક કમાન્ડન્ટ રવિકુમારના નેતૃત્વ હેઠળ ગોવિંદ પ્રસાદ ઉનિયાલ કમાન્ડન્ટ સોમી વાહિની ત્વરિત કાર્યબળ मार्गदर्शन हेठ प्लाटू ने सिद्धपुर शहर पोलिस स्टेशन हेठ आता नवा टावर थी शुरू कर झांपली पोल छुआरा फी पत्थर पोल एलएस एस हाईस्कूल सुधीना विस्तारों की मुलाकात लीधी थी से निपट सकते और कोई भी बनाव बने कोई भी अंदर घटना घटे उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार के पास एक ही फोर्स है जो ये काम कर सकती है वो रैपिड एक्शन फोर्स है जानकारी उन लोगों को होनी चाहिए जो लोग समाज के अंदर गंदगी फैलाने के लिए तैयारी करते हैं ठीक है अभी हम लोग तीन महीने मणिपुर से आ रहे हैं मणिपुर में हमारा डिप्लॉयमेंट था उसके बाद एक महीना हम लोग हरियाणा में थे कोई भी ऐसे बनाव बनता है जहाँ पे उनको डिप्लॉय करना की जरूरत पड़ती है तो उनको भेजा जाता है हम लोग यहाँ पे सी का एक भाग है रैपिड एक्शन फोर्स ये रेपिड एक्शन फोर्स गुजरात के अंदर अहमदाबाद में उसका हेडक्वार्टर है और गुजरात और आधा राजस्थान उसके अंदर कहीं पे उसके अलावा हम लोग जब डिप्लॉयमेंट नहीं होता है जब हमारे कहीं पे कोई दंगा नहीं हो रहा है तो उसमें हम लोग फेमेक्स करते हैं फेमेक्स मतलब फेमिलियराइजेशन एक्सरसाइज उसका मतलब होता है कि हर डिस्ट्रिक्ट में वहाँ की जो सेंसिटिव इलाका है वहाँ पे हम लोग जाकर पेट्रोलिंग करते हैं और उनको बताते हैं वहाँ के पुलिस वाले को भी बताते हैं क्योंकि सबको खबर नहीं होती है कोई नया पोस्टिंग आया होता है कोई नया ट्रांसफर होके आया था उनको बताते हैं कि भाई हम लोग ऐसी सोच है और आपके वहाँ कोई भी अगर ऐसी बात हो तो आप